हाँ, राम राम सा। राम राम सा। अच्छा, कई नाम आपको? गोपाल। अच्छा, गोपाल जी गाडरी। अच्छा, गोपाल जी गाडरी है ना? हाँ। युक्षो गांव है। नाइसा। अच्छा, खड़ नानसा रायपुर के बड़े है जो। हाँ। अच्छा, जो ये हाथ में जो आपका हाथ में जो फाइटोसाइन है, हाँ। या दवाई न लेबा पहली था कि कई कई तकलीफ ही। सास से और आता से चाल अ- के आगे फर्क पड़ गया। अच्छा, ये सांस भी चढ़ तो दांशी भी चाल रही है। अच्छा, कतरा महीना या ये दवाई लेता ना? 1 महीना। अच्छा, 1 महीना ही हो। 1 महीना महीने दाने था क्या 50% फर्क पड़ गयो। दांशी और सांस का महीना है। तो यह दवाई और भी लोग लेनी चाहे? अभी वो तो लेनी चाहिए। अच्छा, लेनी चाहे। हाँ, लेबो और लेवो तो फायदो ही से। फायदा ही सुन। अच्छा अच्छा, चलो ठीक सर। तो यह दवाई की जानकारी थान कोई दी थी? महाराज जी। ठग हाड़ा जी, जो शंकर जी, सूरज सिंह जी खेड़ावाड़ा, हम्म। पेम्बा की धुनी है जटा का। अच्छा, चलो ठीक है। तो वाह, एक बार बोल दो जय मोरिंगो। जय महाराज। ठीक सर।